नमस्कार मी दिनेश मुदोळकर माझा महाराष्ट्र लाईच्या बातमीपत्रात आपलं स्वागत आज राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टीच्या वतीने जिल्हाधिकारी कार्यालयासमोर घंटानाथ आंदोलन करण्यात आले या आंदोलनात महिलांचा मोठ्या प्रमाणात सहभाग होता राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी नांदेड शहर जिल्ह्याच्या वतीने दिनांक नऊ जानेवारी रोजी जिल्हाधिकारी कार्यालयासमोर घंटानाथ आंदोलन मोठ्या आकोशात करण्यात आले थाळी नादाने महिलांनी देखील मोठा आक्रोश या ठिकाणी केला मोठ्या प्रमाणात राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाच्या कार्यकर्त्यांची गर्दी असल्याने या ठिकाणी रस्ता रोको देखील करण्यात आला यावेळी शेतकरी शेतमजूर कामगार लघु उद्योग व्यावसायिक व्यापाऱ्यांना पुरेसे नवीन चलन उपलब्ध करून द्यावे शेतकऱ्यांच्या शेतीमालाला हमी भाव द्यावा यासह विविध संदर्भात जिल्हाधिकाऱ्यांना शिष्टमंडळाने निवेदन दिले यावेळी माजी मंत्री कमल किशोर कदम ज्येष्ठ नेते रामनारायण काब्रा जिल्हाध्यक्ष डॉक्टर सुनील कदम कार्याध्यक्ष जीवन पाटील घोगरे प्रदेश प्रतिनिधी कल्पनाताई डोंगळीकर जिल्हाध्यक्षा प्रांजलीताई रावणगावकर निर्मला कांबळे लाला डॉक्टर मुजायद खान पठाण आदीची उपस्थिती होती मोदी सरकार ने जो नोटबंदी की है हम ये सोच रहे थे कि अमीरों का कालाधन बाहर आने वाला है अमीरों का कालाधन पहले ही बाहर के देशों में देशों में पहुंचाया गया और आम आदमी को रस्ते पर खड़ा करने का काम ये सरकार ने किया पहली बात तो जो मजदूर है खेत में काम करने वाला जिसका पेट रोज के आमदनी पे है उस आमदनी देने के लिए काश्तकार के पास पैसा नहीं है काश्तकार अपना माल लेके बाजार में जा रहा है उसको देने के लिए छोटे व्यापारी के पास छोटा व्यापारी बड़े व्यापारी के पास, पास पहुंचता, है उसको बैंक में से पैसा नहीं निकलता जो है जो गवर्नमेंट सर्वेंट है कर्मचारी है वो लोगों को अपना पैसा बैंक में जमा हुआ वाला है वो भी पैसा वो नहीं नहीं गरीब से गरीब और अच्छे से अच्छा आदमी सबके जो हाथ पैर बांध कर पूरा जो है अर्थ कारण देश का जो है रोक दिया है मोदी ने वो कोई फाइनेंस के मामले में वो कोई जानकार नहीं है और न जानकारों को सुनना चाहते हैं ऐसी इस हैसियत से अगर ये कारोबार करता रहेगा तो देश डूब जाएगा इसलिए जो है हम राष्ट्रवादी कांग्रेस पक्ष के सब कार्यकर्ताओं ने तय कर लिया है इसके लिए हम लड़ाई करना है, करनी होगी आज से यह लड़ाई शुरू हो गई है आगे ये जारी रहेगी अच्छी में पत्र संभला नमस्कार